तो गाइस अभी बज रहे हैं 7:30, जो हम आ चुके हैं जिम। तो जिम में बहुत सारे लोग भी हैं जो जिम कर रहे हैं गाइस, ठीक है। तो हम वीडियो बना रहे, वीडियो शूट कर रहे थे। सोचते भाई, तो अपने जिम के ऊपर सबसे टॉप के ऊपर मैं 3 फ्लोर के ऊपर, ठीक है। इस तो नीचे का आपको दिखाऊंगा अभी इसके बाद के सामने देखो इतने सारे लोग भी हैं, सारे डंबल फैले हुए हैं। यहाँ पे भाई पानी की बोतल रख रहे हैं और यहाँ पे चेस्ट की मशीन है, जो आज हम चेस्ट की वर्कआउट मारी है इसने, ठीक है। तो उसके बाद हम दिखाएंगे बाहर का कुछ। तो गाइस ये रहा हमारे बाहर का कुछ इस तरीके का, तो नखलऊ रोड पे है, ठीक है। तो सामने एस्परा पैलेस है और बस स्टॉप भी है यहाँ पे, ठीक है गाइस। नीचे खड़ी है स्कॉर्पियो एक, ये देखो गाइस। तो अब इधर चलते हैं। भाई बहुत गर्मी भाई। और ये हम लाइक करी वीडियो को, ठीक है गाइस।